नमस्कार न्यूज टुडे इंडिया में आप लोगों का स्वागत है इस्लामपुर प्रशासन क्या सोई हुई है इस वक्त मौजूद है हम लोग इस्लामपुर शहर के ऊपर से जो राज्य सड़क गुजरती है उस राज्य सड़क के ठीक पास में और आप सोच सकते हैं यह राज्य सड़क है और इससे आप दूरी देख सकते हैं यहाँ पर जो है निर्माण हो रहा है निर्माण ही नहीं बल्कि आपको पूरा दृश्य दिखाने की कोशिश करेंगे और इसको लेकर एकाधिक स्थानीय व्यक्ति जो है अभिजोग उठा रहे हैं दिखाने की कोशिश करेंगे की यहाँ पर ऑलरेडी जो है निर्माण का कार्य चल रहा है पिलर बनाया जा रहा है और यहां पर देख पा रहे काफी ज्यादा संख्या में मिट्टी दी गई है ईटा मौजूद है लेकिन सबसे बड़ा जो प्रश्न उठ रहा है कि यह देख पा रहे यह जो इलेक्ट्रिक पोल है इसका लगभग आधा हिस्सा मिट्टी के अंदर दब चुका है क्या यह इलेक्ट्रिक पोल किसी सरकारी जगह पे नहीं है और अगर यह इलेक्ट्रिक पोल सरकारी जगह पे है तो यहां पर इसको कौन जो है मिट्टी दे रहा है इस जगह को कौन भर रहा है आपको दिखाने की कोशिश करेंगे लंबी ड्रेन है सड़क के दोनों ओर जो है लंबी ड्रेन है आपको दिखाने की कोशिश करेंगे जितने दूर तक आपकी नजरें जाएंगी देख पा रहे हैं एकाधिक इलेक्ट्रिक पोल लगी हुई है तथा लंबी ड्रेन है और इसी ड्रेन से होकर बिहार बंगाल श्री कृष्णपुर रामगंज विभिन्न इलाकों से खासकर के इसका इस्लामपुर ग्राम पंचायत के कुछ इलाकों का पानी इसी इस रास्ते से होकर जो है गुजरती है और यहाँ पर जो है निर्माण हो रहा है प्रशासन क्या इसको नहीं देख पा रही है आपको दिखाने की कोशिश करेंगे जिस तरह से इसका निर्माण हो रहा है अवश्य वर्षा के सीजन में आप जानते हैं इस इलाके में पूरा पानी जम जाता है वह पानी अब कहा जाएगी किस तरह से अवैध रूप से सकते हैं स्थानीय निवासी जो है अवैध रूप से यहाँ पर निर्माण हो रहा है क्योंकि हल्की सी एक गेंद रखी गई है तथा तो पूरे जगह को पीलर के माध्यम से तैयार करके आपको दिखाने की कोशिश करेंगे इस जगह को भरा जा रहा है दिखाने की कोशिश करेंगे पूरा दृश्य कि इस जगह को पूरा भर दिया जा रहा है यानी पानी गुजरने का जो रास्ता है वह चार से पांच फिट छोड़कर बाकी जगह को जो है भर दिया जा रहा है या जो निर्माण कार्य हो रहा है प्रशासन तो की क्या इस पर नजर है क्या इसकी परमिशन ली गई है इस्लामपुर ग्राम पंचायत को या फिर जिस किसी ग्राम पंचायत के अंतर्गत यह इलाका पड़ता है वहाँ के दफ्तर से क्या इस निर्माण के लिए परमिशन ली गई है जहां पर ढलाई निर्माण हो रहा है चारों ओर से घेरा जा रहा है साथ ही साथ जो बड़ी बात बताने की कोशिश करेंगे कि आप प्रशासन को इसकी जानकारी नहीं है देख पाल लंबा एक इलाका जहां पर मिट्टी भरा गया है और यही नजारा इस इलाके के एकाधिक जगह पर हो रही है जिसको लेकर इस इलाके के जो लोग हैं काफी चिंतित हैं क्योंकि तो एक से दो महीने बाद ही जो है वर्षा का सीजन आने वाला है और इस तरह से सरकारी जगहों को जहां से कि पानी गुजरती है जो कि सरकारी ड्रेन है उन सब जगहों को मिट्टी से भर दिया जा रहा है तो क्या जो है इस तरह से जो मिट्टी भर जा रही है पानी जाने का जो रास्ता है वह रुक जा रहा है तो क्या इससे आने वाले दिनों में बाढ़ का खतरा तैयार हो रहा है और प्रशासन की क्या भूमिका है क्या नजर है प्रशासन के आंखों के सामने यह चीज हो रही है प्रशासन क्या नहीं देख पा रही है आपको पूरा दृश्य दिखाने की कोशिश करेंगे जुड़े रहिए से एक बार हम लोग आ चुके हैं रास्ते के दूसरे तरफ यह राज्य सड़क जो गुजर रही है उसके ठीक नीचे कुछ दिन पहले ही जो है देख पा रहे हैं जहां पर काफी लंबा एक ड्रेन तैयार किया गया है और बीज तैयार की गई है इसी बीज के माध्यम से सड़क के उस पार का पानी जो है इस पार गुजरती है और इस पार गुजरने के बाद इसी रास्ते से दूसरे इलाके में जाती है लेकिन प्रश्न उठता है इस बीज से जो पानी इतने दिनों तक तो गुजर रही थी वह पानी उस पार अवैध रूप से जो जगह दिया जा रहा है मिट्टी डाली जा रही है पर जो है पानी आने की जो रास्ता है वह काफी कम है जिससे कहीं ना कहीं इतना बड़ा जो एक ब्रिज राज्य सरकार की ओर से बनाया गया है उसका कोई फायदा नहीं और इस ब्रिज से जो पानी आकर निकलेगी वह जाएगी कहां यहां पर देख सकते हैं वैसा कोई इलाका आपको नहीं दिख रहा है जहां से यह पानी गुजरेगी तो प्रशासन के पास हम लोग भी अपील करना चाहेंगे वास्तव में अगर यह निर्माण सही निर्माण है प्रशासनिक जानकारी के अनुसार हो रही है और यह निर्माण जो हो रही है इस इलाके में खास करके बिहार मोर इलाके में एकाधिक निर्माण हो रही है इस तरह की यह जो निर्माण है अगर सही हो रही है तो कोई बात नहीं और अगर यह निर्माण सही नहीं हो रहा हो रही है तो प्रशासन के पास अवश्य अपील करना चाहेंगे कि इन विषयों को देखा जाए क्या कहना है इस इलाके के स्थानियों का चलिए आप लोग सामने हम लोग रखने की कोशिश करते हैं

এত জল হয়ে যায় কিন্তু এখন যে রাস্তা দিয়ে জল যেত সেখানে তো কাজ হয়ে যাচ্ছে ঢালাই হচ্ছে মাল দাঁড় করানো হচ্ছে তো যত ক্ষতি হবে বন্যা আসার আশঙ্কা রয়েছে বন্যা তো তখন না বৃষ্টি তবে আসতে যায় অনেক আচ্ছা বলছি যে এই যে জায়গাগুলো রয়েছে এগুলো কি সরকারি জায়গা এই যে সরকারি জায়গা তো এই যে ওয়াল দেওয়া হচ্ছে ঢালাই করা হচ্ছে ইলেকট্রিক পোলও রয়েছে সেটাকেও ডেকে দেওয়া হচ্ছে এগুলো কি সব সরকারি জায়গা

আরে ওখানে সব নাকি বন্ধ করে দিচ্ছে বন্ধ করে দেওয়ার কারণে এদিকে ওদিকে জলগুলো পাস হচ্ছে না জলগুলো পাস না হতে জলগুলো এখানেই থেকে যাচ্ছে রাস্তার জল আসতেছে তো তার কারণে কি হচ্ছে ঘর মানে উঠানে তো জল আসতেছে আস্তে আস্তে প্লাস ঘরেও জল ঢেকে যাচ্ছে আমাদের জল পাস হওয়ার কোন জায়গায় করে দিতে তো ওদিকে তো নয়ন জলি তো পুরাটা হ্যাঁ ওই নয়ন জলিটা কি করে ভরাট করতেছে কি জানি এখন উনাদের কি করে বন্ধ করতেছে এখন জানে এখন আমরা কি করে জানবো কিন্তু বন্ধ করে দিচ্ছে কোনোভাবে জল যাচ্ছে ওটার জন্য হ্যাঁ তো তার জন্য ওই যে রাস্তাঘাট সব আমাদের বাড়ি ঘর সব ডুবে যায় অ্যাঁ এমন হয় ঘরের ভিতরে জল ঢুকে যায় তো রান্না খাওয়া দাওয়া বাচ্চা কাচ্চা নিয়ে থাকতে আমাদের খুবই অসুবিধা হয় কিন্তু সবাইকেই তো বল হয় মেম্বার টেম্বার কিছুই হচ্ছে না এইভাবে জল নিয়ে পুনরো একবার জল উঠলো বারো তেরো দিন থাকলো আবার জল মানে ইয়ে হইলো আবার বর্ষা হলো আবার জল ফুটে যায় মানে জলটা পাস না হলে জলটা যাবে তোকে ওখানেই থাকবে মানে সব মুখ গুলো বন্ধ করে সব বন্ধ করে দিচ্ছে কি চাইছেন আপনারা আমরা এটা প্রতিকার চাচ্ছি মানে জলটা যেন পাস হয় এরকম কিছু হয় আর কি নাম আপনার আমার নাম কাকুলি দাস